नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिमन्यु चौरसिया। आप देख रहे हैं क्राइम मुखबिर न्यूज चैनल। तो बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। मामला है उत्तर प्रदेश महाराजगंज जनपद के निचलौल विकासखंड अंतर्गत भारत खंड पकड़ी ग्राम सभा का। आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको किसी गांव के तालाब का तस्वीर दिखा रहा हूं। ये तालाब का तस्वीर नहीं बल्कि निचलौल विकासखंड के भारत खंड पकड़ी ग्राम सभा का मुख्य मार्ग है। बताते चले कि इस ग्राम सभा के सफाई कर्मचारी पूर्णतः नदारद हैं, जिसका अंदाजा आप कूड़े करकट के ढेर से लगा सकते हैं। जहां योगी सरकार स्वच्छ भारत का अभियान चला रही है, तो वहीं पर भारत खंड पकड़ी के सफाई कर्मी अभियानों पर पलीता लगा रहे हैं। इतना ही नहीं, हमारे कटहरी संवाददाता अरविंद कुमार के मुताबिक जय गोविंद वर्मा के घर के सामने से सीधे महेश विश्वकर्मा के घर तक पानी का जल जमाव है, जहां ग्रामीणों का आना जाना एक संकट समान है। आप ज्ञात कर सकते हैं कि विद्यार्थियों का विद्यालय भी खतरे से खाली नहीं। इसे हम ग्राम प्रधान की लापरवाही कहें या विभाग की निष्क्रियता, जिसे आप भली भांति भी समझ सकते हैं। कटहरी से हमारे संवाददाता अरविंद कुमार की रिपोर्ट। क्राइम मुखबिर अपराध की तह तक। क्राइम मुखबिर अपराध की तह तक।